Welcome back. You're watching Spot On. Today we do not have any topic. Usually our show is topic based. Today we have Faraz Anwar, who's better than any topic. I'm pretty sure about that. But we're talking. अच्छा एकदम call आ गई तो अभी मैं बात नहीं करती, call लेती हूँ. Hello. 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 This is Jonathan. Can I speak to Faraz Anwar? Yeah, you can. Hello, Faraz. Hi. Who is this again? This is Jonathan. Jonathan? Yeah. Okay. Faraz, man, I'm a huge fan of yours. You know what? I'm from a Caribbean. I'm actually doing kind of work in Pakistan these days. I'm from West Indies. But I really am a huge fan of yours, man. You play a great type of guitar, that's for sure. Thank you. Best of luck with you, man. Thank you. But Jonathan, just answer one question. When did you get to know about Faraz, in Pakistan or in the Caribbean? No. I'm in Pakistan. I've been here for a couple of years. You know what? I'm in the music, so I tend to hear this guy, Faraz Anwar. Actually, I voted for him as well on this guitar idol thing, you know. Oh, that's wonderful. Well, Jonathan, thank you for calling. If you want to ask anything, Faraz is sitting right here. All I wanted to know is that I'm sure this is the last round, you know, in the guitar idol. So what's next? What next? What are you going to do? I don't know. I mean, after competing over here, if you get to the top four out here, so where you going to go to London or something? Yeah, maybe. If hopefully, I win. Hopefully, definitely. We're going to say definitely, Jonathan. But I think you're asking for his future plans, like after that, exactly, what's going to happen? Exactly, that's what I'm saying, the future conditions and all that. Okay, we're gonna answer that on air, okay? Thank you all for calling. All right, take care. So, a good musician gets to be known everywhere, you just saw that. But anyways, what are your future plans? Agar inshallah aap jeet jayenge, aap London jayenge, you perform there. Uske baad apne kuch, I know ki aap aage ka sochte nahi hai, to question pooch rahi man. Lekin anything in your head that how will you take it? How? Because of course, fame will be related to an extra fame. मुझे basically मैं हूँ music producer ना, तो मुझे करना ये है कि जाहिर सी बात है मुझे एक ना एक दिन अपना band बनाना है और मुझे English music करना है. ठीक है. और ये guitar आयल तो खैर एक वैसी पिछले साल मुझे पता लग गया था तो मैंने कहा चलो डाल देते हैं इसमें instrumental. उससे होता ये है कि काफी लोग जो underground जितने भी होते हैं ना गिटार प्लेयर आपको सब जानना शुरू हो जाते हैं. मेन स्ट्रीम में कुछ लोग मुझे जानते हैं, जैसे मेरी एक इंटरनेशनली एल्बम रिलीज हुई थी, इंस्ट्रूमेंटल एल्बम जो थी वो रिलीज हुई थी, तो उसके काफी रिव्यूज थे. फिर काफी लोगों ने, जो मशहूर लोग थे, उन्होंने भी काफी रिव्यूज थे उसके बारे में पता भी है. लेकिन ये सीन जो है ना, ये थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि ये बेडरूम श्रेडर्स होते हैं सारे, मतलब कमरे में बजाने वाले गिटार प्लेयर्स होते हैं. तो मेरी आदत है हमेशा चैलेंज लेने की, मैं कभी डरता नहीं हूँ. मतलब कभी भी कोई चैलेंज आएगा ना, तो मैं उसके लिए हमेशा मेहनत करूंगा. जैसे कोई भी गिटार टेक्निक कभी भी एक नई आएगी तो मैं ये नहीं है कि मैंने अपना बिल्कुल वहीं पे मैंने छोड़ दिया जहाँ तक मैं हूँ. मेरी आदत नहीं है. It's like you keep on learning. You keep on learning. आदमी जिंदगी में grow करता रहता है और उसको grow करना चाहिए. But I think अपने आप को limit नहीं करना चाहिए. Music as जैसे medical की वो field हो गई, अगर जिसमें आप पढ़ते रहते, you never stop learning. So that's wonderful. Anyways, we have a caller. Hello. अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहा है? वालेकुम सलाम, वकास बात कर रहा हूँ कराची से. वल वकास, हमारे साथ बैठे फराज अनवर, आई एम श्योर यू कॉल फॉर हिम. आप कैसे हैं? आप बिल्कुल ठीक. यार फराज भाई, मुझे बहुत खुशी हुई आपका जान के कि यार आप म्यूजिक आइडल, आई मीन गिटार आइडल के अंदर सेलेक्ट हो गए यार. हाँ यार. यार सीरियसली आई एम रियली ग्रेट फैन ऑफ यू. Well, thank you so much. चले आपने और कुछ पूछना है? नहीं, मुझे ये पूछना है कि आपका नेक्स्ट एल्बम कब और क्या आ रहा है. यार मैं सीरियसली बहुत इंतजार में. वाओ, अच्छा आपने वोट कर लिया? मैं वोट अभी फोन कर रहा हूँ, लाइट गई है. ओहो, अच्छा अब मैं फोन आपका रख रही हूँ. और कोई और सवाल है? आई आंसर. लाइट गई है तो लंबी बात करनी है फराज भाई से. नहीं, टीवी चल रही है. अच्छा फराज भाई, बात सुने तो अब ये है कि आप गिटार के लिए आप मतलब लंदन जाएंगे, यहीं पर यहीं से आप अपना ऑन एयर अपना वीडियो भेजेंगे? नहीं, लंदन में इसका ग्रैंड फाइनल हो रहा है, वहाँ पे लंदन म्यूजिक शो में, और वहाँ पे जाके परफॉर्म करना होगा. इंशाल्लाह, होप फॉर द बेस्ट. और आपके लिए मेरे लिए बहुत सारी दुआएं हैं. सही है. और हम जैसे भाइयों को याद रखें, क्योंकि मुझे सीरियसली आई रियली फॉन्ड ऑफ गिटार, लेकिन ये कि रूटीन लाइफ की वजह से मैं मतलब म्यूजिक से बिल्कुल दूर होता जा रहा हूँ. मैं मतलब एक बैंक के अंदर जॉब करता हूँ, राइट? अच्छा अच्छा. तो मुझे बिल्कुल भी मौका नहीं मिल रहा है कि मतलब मैं अपनी म्यूजिक को स्टार्ट गो थ्रू कर सकूँ. लेकिन ये है कि मुझे आपका जान के बहुत खुशी हुई.
अच्छा सुने, बोले आपका टीवी नहीं है ना, तो आप पहला क्वेश्चन भी इनको बता दे कि आपकी नेक्स्ट एल्बम कब आएगी। वैसे नहीं, मुझे नहीं, तो पता टीवी हाँ। मैंने यूपीएस के पर ऑन किया हुआ। अच्छा ठीक है, चलिए फिर जब शो खत्म हो जाए आप अपना कंप्यूटर यूपीएस पे चला दिएगा। ठीक है, कंप्यूटर नहीं चल रहा ना, वो बार बार यूपीएस बैठ जा रहा है। चले, थैंक यू फॉर कॉलिंग। So that was sweet. But anyways, पहले भी बताया था आपने कि एल्बम का भी कुछ पता नहीं है। जब भी हालात सही होंगे you'll get to hear his new album. What's up with me? But anyways, I heard कि राना हसन is supposed to be like the fastest guitar player. So is there something like the slowest guitar player? Slowest guitar basically ये कोई race नहीं हो रही है। बात ये है सारी, ये म्यूजिक की बात हो रही है, किसी आर्ट की बात हो रही है, ये कोई कराटे या वो भी बल्कि मार्शल आर्ट में आता है लेकिन कोई इस तरह की चीज नहीं है ये कि जिसमें कोई रेस लग रही हो कि तेज बजाना या नहीं बजाना। बल्कि अभी इनफैक्ट मैं अभी शाम में बैठा हुआ था, मैं इंटरनेट पे देख रहा था वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड एक बंदे ने अभी 2008 में बनाया, वो बहुत फास्टेस्ट गिटारिस्ट है। बट डू यू थिंक हिज म्यूजिक इज वर्थ लिसनिंग टू? इज इट लाइक जस्ट फास्टेस्ट गिटार्स और इज इट गुड गिटार? पर्सनली वैसे बहुत सारी चीजें लैक करती हैं म्यूजिक के अंदर, और जो अभी मैं इंटरनेट पे भी उसके रिव्यूज देख रहा था वो भी कोई बहुत अच्छे रिव्यूज नहीं थे। मतलब सो आई थिंक दैट वाज द आंसर आई वाज डिजर्विंग। इट्स एन आर्ट एज यू सेड, बट एनीवेज राइट नाउ वी हैव अ कॉलर। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं? जी मैं इमरान बात कर रहा हूँ। इमरान, चले इमरान हमारे साथ फराज बैठे, मुझे आई एम श्योर यू कॉल फॉर हिम, तो उनसे बात करें, कुछ पूछना आपको? जी हाँ पूछने। हेलो हेलो, सलाम अलैकुम फराज भाई। वालेकुम सलाम जी, मैं इमरान बात कर रहा हूँ, आप कैसे हैं? बस बिल्कुल ठीक। अच्छा फराज भाई, मुझे आपसे ये पूछना है कि ये आपके जो वेबसाइट का क्या नंबर है? ये है वेबसाइट का नंबर सॉरी ये वेबसाइट एड्रेस। हाँ हाँ जी, मुझे बताइए जो कॉन्टेक्ट हो रहा है गिटार का। हाँ इसका है www.guitaridol.tv। ओके ओके, आप ये बताइए आपकी नई एल्बम कब आ रही है? नई एल्बम जब हालात सही हो जाएंगे आ जाएगी। अच्छा ये बताए फराज भाई कि आप जो कॉन्टेस्ट में जा रहे हैं तो आप कौन सा, ये कहाँ पर हो रहा है ये कॉन्टेस्ट? ये हो रहा है लंदन में। अच्छा तो हम आपके लिए बहुत दुआ कर रहे हैं कि आप इंशाल्लाह कामयाब हो, हमें बहुत बहुत खुशी इंशाल्लाह। अच्छा सुने तो म्यूजिक में भी सुबह से टिकर नीचे चल रहा है, आपको उसमें भी पता चल जाएगा। या आप guitar.tv पे जा सकते हैं या आप द म्यूजिक की वेबसाइट पे जाके पहले ही पेज पे फराज अनवर का और गिटार आइडल का लिंक होगा। अच्छा मुझे आपसे एक बात पूछनी है कि आप फराज भाई के सॉन्ग नहीं चलाते? चले हम चलाएंगे डेफिनेटली, इस शो में तो डेफिनेटली चला रहे हैं, आगे भी चलाएंगे। ओके ठीक है, थैंक यू फॉर कॉलिंग। सो एज यू कैन सी आई थिंक a lot of people, I have never had so many new callers on my show. Mere sare purane callers ko I think kisi ko ab number nahi mil raha, a lot of new people are calling. But right now because somebody asked ke hum gaane nahi chala rahe, to abhi hum chala rahe hain ujalo mein. This is of course Faraz's song, so let's listen to it.